सभी दर्शकों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल आयुर्वेदिक मेडिसिन पे। बहुत से लोगों को लगातार खांसी की शिकायत आ रही है और ये खांसी कई दिनों तक चलती रहती है। एक हफ्ते से अधिक चलने वाले बुखार और खांसी के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इन मामलों को इन्फ्लुएंजा H3N2 से जोड़ा गया है। बुखार और खांसी से बचने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे श्वासारिक्वाथ और मुलेटिक्वाथ। अब जानते हैं इसे बनाने की विधि। 5 से 10 ग्राम श्वासारिक्वाथ और 5 से 10 ग्राम मुलेटिक्वाथ को 400 ml पानी में डालकर उबालना है। इसे 1/4 करना है, यानी 400 ml पानी 100 मिली हो जाए तब तक उसे उबालना है। उसके बाद उसे छानकर ठंडा होने के लिए रखना है। ये बना हुआ काढ़ा आप सुबह नाश्ते से पहले खाली पेट ले सकते हैं और तथा शाम को पुनः इस विधि को दोहराकर काढ़ा बनाकर भोजन से 1 घंटा पहले आप पी सकते हैं। श्वासारिक्वाथ और मुलेटिक्वाथ का सेवन करने से आपको खांसी और जुकाम से राहत मिलती है। सिर दर्द, बदन दर्द और नाक का बहना आदि सब समस्याओं से भी छुटकारा मिल जाता है। वीडियो देखने के लिए सभी दर्शकों का धन्यवाद। ऐसे ही और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।